खटर खटर की आवाज़ आ रही है। तो इस फोर व्हीलर में दिक्कत है कि इसमें सस्पेंस वगैरह साकअप वगैरह सब कुछ ठीक है, लेकिन फिर भी इसे आगे से खटर खटर की आवाज़ आ रही है। तो इसमें प्रॉब्लम यह है कि इसके जो ब्रेक शू होते हैं उनकी स्प्रिंग ढीली हो चुकी है, जिस चक्कर में वहाँ से खटर खटर की आवाज़ आ रही है। तो आज हम इस वीडियो में आपको बताने जा रहे हैं कि इस समस्या का कैसे सॉल्यूशन किया जाए। वीडियो बना रहे हो। नहीं मैं कोई आती नहीं आदि वाली ये भी बच्चे जो अपने जाता हो ये जी इसका नंबर लग रहा है। कहां बोल रहा है आंसर खाती ये कना कना कर रही वो कर गया तो कोई है बचा है तो नहीं देता है तो क्या करते क्या लगा के साथ है और कैसे आएगा तो मिला दूसरे आंसर पेटेंट के 500 रुपए लगता है खट्टे खट्टे की आवाज बंद थोड़ी भी थोड़ी काय की करने से हीरा तो है नाम बताओ तुमने बड़ा कल क्या फायदा है भी गेम खेलने में बड़ी समस्या बहुत लगा है एक तो अपने वो अच्छी तरह हो जाए
3 लाख है वो बताए और अच्छा देख लो वो तो अरे ये तो कितना लग गया सोचता भी नहीं देखो ये तो नहीं है कम से कम अरे तो वैसे ना बस सबने खोला भाई